बैक पे जा, कान पे मत करना मेरे, मेरा कान दर्द हो रहा है वैसे, हॉस्पिटल जाके आया हूँ। कान वाला मत करना, बाकी बैक वाला अच्छे से कर। इसकी क्वालिटी अच्छी आ रही है, आवाज़ इसकी अच्छी आ रही है, क्वालिटी इसकी अच्छी आ रही है। दोनों वीडियो डालना ना सर, गैप गैप में, दोनों में वीडियो डाल देना। क्वालिटी इसकी अच्छी आ रही है और आवाज़ इसकी अच्छी आ रही है। हफ्ते हफ्ते के बीच में गैप में डाल देना दोनों वीडियो, एक वीडियो भी हो जाएगी हमारे पास और वो भी हो जाएगा। आपकी पुरानी वाली वीडियो भी दोबारा से चल गई।
सच में चटका